दोस्तों नमस्कार, मैं आपका अपना नगेंद्र जोहर। दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल नगेंद्र अमूल्य में। दोस्तों अक्सर आपने देखा हो कई व्यक्ति होते हैं जो ज़्यादा ही उबासी लेते हैं, हर टाइम उबासी लेते रहते हैं। उनको ऐसा लगता है यार नींद आ रही है, शरीर थका थका रहता है। और दूसरा व्यक्ति कहता है यार ये तो सारे दिन ही जमाई लेता रहता है। दोस्तों ये जमाई यॉर्निंग बहुत परेशान करती है। उनको लगता है यार कोई काम नहीं कर रहा, सो जाए, जबकि उनकी नींद बिल्कुल क्लियर है, लेकिन वो परेशान है इस समस्या से। तो मैं आज आपके लिए ऐसा पॉइंट लेके आऊं जिस पर प्रेशर देने से और मैग्नेट लगाने से ये जम्बाई यॉर्निंग की जो समस्या है ये दूर हो जाएगी। दोस्तों ये होती है कमी, अगर व्यक्ति के शरीर में ऑक्सीजन की कमी आ रही है तो उसको जम्बाई बार बार आएगी। इसलिए दोस्तों ऑक्सीजन की कमी पूरी करने के लिए एक्यूप्रेशर का इस्तेमाल करना पड़ता है। दोस्तों वो पॉइंट हमारे हाथों में देखिए, ये फिंगर फर्स्ट जॉइंट के जॉइंट पे ही है, फर्स्ट जॉइंट टुवार्ड्स थंब। इस पर आप इस तरीके से डीप प्रेशर दे सकते हैं। इस पॉइंट का नाम है दोस्तों LU9। इस तरीके से प्रेशर दे सकते हैं दोनों उंगलियों में, या आप ब्यूल मैग्नेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए चाहिए हमें ब्यूल मैग्नेट, एक तरफ से येलो और एक तरफ से वाइट होती है। और लेंगे दोस्तों पेपर टेप। अब बात करेंगे कि कौन सा हिस्सा स्किन को टच करेगा, मैग्नेट का कौन सा हिस्सा हमें बाहर से दिखेगा। दोस्तों स्किन का जो टच करेगा स्पिन पे, येलो वाला कलर बाहर से हमें वाइट दिखेगा। तो ये जो पॉइंट मैंने दिखाया आपको LU9, इस पर हम इस तरीके से लगा देंगे। दोनों उंगलियों में लगाना। दोस्तों कोशिश करें रात को लगा के सोएं। जब आप इसको लगा के रखेंगे तो आपकी ये जो ऑक्सीजन की कमी आ गई थी बॉडी के अंदर, लंग्स में ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं जा रहा था, जाने लग जाएगा और ये जम्बाई की दिक्कत थी बार बार, ये दूर हो जाएगी। मैग्नेट्स मंगाने के लिए संपर्क करें 7840042753।